हेलो यू ऑल स्वीट पीपल, आपके एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल जिसका नाम है टेक्नोलॉजी एंड। और आज हम करने जा रहे हैं अनबॉक्सिंग इस नए मोबाइल की जिसका नाम है इनफोकस एपिक 1। जी हाँ दोस्तों, और हम आपको बता दें कि ये कोई चाइनीज़ मोबाइल नहीं है, ये है अमेरिकन मोबाइल, टोटली अमेरिकन। तो चलिए दोस्तों इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। सो गाइज़, ये रहा हमारा पैकेज जो हमने रिसीव करा है अमेज़न से। बेसिकली हमने ये अमेज़न से बुक किया है, तो फटाफट इसको फास्ट फॉरवर्ड करके अनबॉक्स कर लेते हैं। और साथ ही साथ हम आपको बता दें कि ये अमेज़न पे आपको मिल जाएगा 10,000 का, और हमें चूँकि ये डिस्काउंट में हमने लिया है, डिस्काउंट चल रहा था तो हमें ये पड़ा 9,000 का, मीन्स 8,999 का। फ्लिपकार्ट पर भी ये मिल रहा है लेकिन इसकी कॉस्ट उस पर ज़्यादा है, उसमें 12,999 दिखा रहा है। तो हम आपसे यही कहेंगे कि अगर आपको ये लेना है तो अमेज़न से लें, लिंक आपको इसके डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वीडियो के। चलिए दोस्तों फटाफट से इसको अनबॉक्स कर देते हैं। तो दोस्तों ये रहा हमारा एपिक 1 इनफोकस का एपिक 1, आप देख सकते हैं। तो इसके अंदर जो मटेरियल है वो है आपका मोबाइल, काफ़ी लाइट वेट है। इसको रख देते हैं। साथ में आपको मिलता है इसके इसका इनलेट, जिसमें सब कुछ की डिटेल दे रखी है। ये इनफोकस का चार्जर है, अभी देखते हैं ये फास्ट चार्जिंग है, कौन सा चार्जर है। साथ में USB कम चार्जिंग केबल मिल जाती है आपको। और वाह, इसके साथ आपको एक हेड पीस भी मिल जाता है, जो कि ठीक है, नॉर्मल जो सैमसंग के आते हैं उस तरीके से है। ये भी अच्छा है। तो अब देख लेते हैं हम जिसकी बात कर रहे थे। ये रहा आपका सेट, काफ़ी लाइट वेट है, बढ़िया है। इसका डिज़ाइन देख सकते हैं, बिल्ड क्वालिटी बढ़िया है। इसका फ्लैप हटा देते हैं। हेलो गाइस, तो फाइनली हमने अपना मोबाइल एपिक 1 को अनबॉक्स कर लिया है, मीन्स बाहर निकाल लिया बॉक्स से आप लोगों को दिखाने के लिए। तो जल्दी इसका लुक दे देते हैं और थोड़ा अंदर के स्पेसिफिकेशंस बता देते हैं आपको। तो यहाँ पे आपको फ्रंट स्क्रीन पर आपको मिल जाएगा यहाँ पे कैमरा, यहाँ पे इसका आपका स्पीकर जो कि है ईयरफोन वाले स्पीकर। साथ ही साथ ये आपका इंडिकेशन लाइट्स हैं। नीचे का पैनल में कुछ यूज़ किया नहीं गया, इसे वेस्ट कर दिया है। साइड में देखेंगे तो आपको वॉल्यूम की मिल जाएंगी अप एंड डाउन, साथ में ये पावर की मिल जाएगी। बैक पैनल की तरफ देखें तो आपको इसका मेन कैमरा मिल जाएगा, प्लस आपको मिल जाएगा एक सेकेंडरी माइक। यहाँ पे आपको मिल जाएगा डुअल टोन LED फ्लैश, और साथ ही साथ फिंगरप्रिंट सेंसर। यहाँ पे इनफोकस लखो मिल जाएगा। बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और कर्व दे रखा है इसमें, शाइनिंग टाइप, तो अच्छी चीज़ दे रखी है इसमें। इस साइड देखें तो आपको कुछ नहीं मिलेगा। यहाँ पे एक हाइब्रिड स्लॉट जो है आपको मिल जाएगा, जिसमें आपको आप पिन लगाते हैं, और हाइब्रिड ट्रे है यहाँ पे। और टॉप पे देखें तो आपको मिल जाएगा 3.5mm जैक, साथ में आयर ब्लास्टर इसमें दे रखा है। आयर ब्लास्टर आपको बता दें, ये काम होता है आपका रिमोट बनाने के लिए। तो ये क्या होता है हम आपको बता दें किसी और वीडियो में। नीचे देखें तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा मेन माइक, इसका प्राइमरी माइक, साथ में 2 स्क्रू दे रखे हैं, और ये है आपका C टाइप चार्जिंग पोर्ट। साथ ही साथ आपको मिल जाएंगे स्पीकर, जिनकी आवाज़ काफ़ी अच्छी है। तो चलिए दोस्तों ओपन करके अंदर दिखा देते हैं क्या क्या फीचर्स हैं इसमें। सो व्यूअर्स, अभी ये आगे का पोर्शन ख़राब हो गया था तो मैं दोबारा शूट कर रहा हूँ वीडियो, तो सॉरी फॉर डैट। तो अब हम आपको पहले बता देते हैं कि इसका स्क्रीन रेस्पॉन्स काफ़ी अच्छा है, आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा रेस्पॉन्स है स्क्रीन का। फिंगरप्रिंट जो है इसका वो भी रेस्पॉन्स ठीक है, अच्छा काम कर लेता है। आपको दिखाई देते हैं, ये देखिए। और अब बात कर लेते हैं अंदर इसकी इंटरनल, ज़रा देख लेते हैं आपकी सेटिंग में चल के कि क्या क्या दे रखा है इन्होंने। तो हम ऑन कर लेते हैं सेटिंग, और सबसे पहले जाते हैं अबाउट फ़ोन में। और अबाउट फ़ोन में आप जाके देख सकते हैं कि एंड्रॉयड वर्जन 6, यहाँ 206 दे रखा है, इन्होंने अपडेट नहीं किया है। तो वर्जन 6 से आप देख सकते हैं मार्शमैलो दे रखा है। और जो आपका इसका कर्नल है 3.18 है, और जो 5 जून 2017 को इसका पैच अपडेट हुआ था, तो उसमें हो सकता है अपडेट आ जाए, तो आप
आगे इसको अपने वर्जन 7 में अपग्रेड कर सकते हैं। मेमोरी की बात करें तो यहाँ पे देख लेते हैं आपका स्टोरेज कितना है। इसमें स्टोरेज आपको 32 GB का इंटरनल मेमोरी मिलेगा। तो इसमें हमने थोड़ी ऐप्स डाल ली है तो कम हो गया, तो आपको 32 GB से अप्रॉक्स 8 GB यूज़ करा हुआ मिलेगा, इस पर मत देखिए। और जिसमें आपको 24 GB का अप्रॉक्स आपको यूज़ करने को मिल जाएगा। ये थोड़ी ऐप्स डाउनलोड हो गई, इस वजह से इसमें मेमोरी कम हो गई है। तो इसके बाद बात कर लेते हैं आपके रैम की। तो रैम आपको यहाँ पे मिल जाएगी 2.7 GB, यानी कि 3 GB की रैम आपको इंटरनल मिलेगी, जिसमें आपको अप्रॉक्स 1.2-1.3 GB तक यूज़ करने को मिल जाएगा। ये रैम भी थोड़ी यूज़ हो गई है, इसलिए यहाँ पे ये है कि एक आध घंटे बाद बना रहा हूँ वीडियो, तो यूज़ हो गया काफ़ी। तो रैम आपको 3 GB मिल जाएगी और 32 GB इंटरनल मेमोरी, जिसमें काफ़ी अच्छा यूज़ आपको मिल जाएगा। अब आगे बात कर लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, मेन चीज़ जो है इसका कैमरा। तो कैमरा देख लेते हैं। कैमरा मुझे काफ़ी अच्छा लगा इसका, उसमें काफ़ी अच्छे फीचर्स दे रखे हैं। ये है इसका कैमरा, 16 मेगापिक्सल का आपको ये कैमरा मिल जाएगा, 16 मेगापिक्सल, और फ्रंट आपको मिलेगा 8 मेगापिक्सल का। तो कैमरे में भी काफ़ी अच्छे फीचर्स हैं। लेकिन एक चीज़ बता दूँ, इसमें जो मुझे खास बात लगी वो लगी है पिप जो है इसका फॉर्मेट। इसमें क्या आप एक बार में दोनों चीज़ देख सकते हैं। ये देखिए, ये फ्रंट भी आप देख सकते हो और ये बैक व्यू भी आप देख सकते हो। आप यहाँ क्लिक करोगे तो देखिए फ्रंट व्यू पूरा आ जाएगा, और आपको बैक व्यू जो है ये वाला, ये देखिए, ये जो रियर है पीछे का वो आप यहाँ दिख रहा है, ये फ्रंट। इस पर क्लिक करूँगा तो देखिए ये जो आपका सेल्फी वाला लुक है ये आ जाएगा, और बैक वाला ये आपको यहाँ छोटे में दिख जाएगा। आप दो चीज़ एक साथ देख सकते हैं, तो ये काफ़ी अच्छा लगा मुझे व्यू। और बाकी इसके सैम्पल्स हम इस वीडियो के आगे लगा देंगे, फ़ोटोज़ के, उसके काफ़ी अच्छे इफेक्ट्स आते हैं इसमें। तो ये था कि इसका ओवरव्यू। और अब आपको मेन चीज़ बता दें कि एक जो इसमें चीज़ जो ओवरऑल कमी लगी है कि आपको कोई सारी चीज़ अच्छी बता रहे हैं, तो कमी जो है वो मेनली इसकी इस चीज़ की है। जी हाँ दोस्तों, ये गलत इसको उन्होंने वेस्ट कर दिया है। ये जो आपको इन होम स्क्रीन दे रखा है, आपको होम बटन ये सारी स्क्रीन पे दे दिए, ये इन्हें यहाँ दे देने चाहिए थे तो काफ़ी अच्छे यूज़ हो जाता। तो ये पोर्शन थोड़ा लैग डाउन सा लग रहा है, जो इसमें मुझे एक कमी लगी। और बाकी ओवरव्यू तो इसका काफ़ी अच्छा है। बाकी इसको हम टेस्ट करेंगे, फिर बताते हैं। आप कमेंट कीजिएगा तो हम आपको बताएंगे क्या क्या इसमें चीज़ें अच्छी हैं, क्या बुरी है। तो प्रोज कॉन्स मैं आपको इसके बता देता हूँ साथ में। 16 मेगापिक्सल 8 मेगापिक्सल कैमरा है, प्लस डेका कोर यानी कि 10 कोर प्रोसेसर है। क्विक चार्जिंग सपोर्ट करता है, लेकिन इसमें चार्जर जो है नॉर्मल चार्जर दिया है। कैमरे में पिप मोड दिया है, काफ़ी अच्छा है, और इसकी क्या सेंसिटिविटी काफ़ी अच्छी है। और कॉन्स मैंने आपको बता ही दिया। जो एक जो बुरी है इसकी कि भाई इसका जो ये होम स्क्रीन के बटन यहाँ नीचे दे रखे हैं, नहीं दिए हैं। इस कैमरा इस चीज़ को वेस्ट कर दिया गया। तो फोटो एंड वीडियो सैंपल आपको इस वीडियो के एंड में मिल जाएगा, आप उन्हें देख सकते हैं। और साथ ही साथ अगर आप इस मोबाइल को खरीदना चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा। वहाँ पे क्लिक करके सीधे इस मोबाइल की साइट पर चले जाएंगे, मोबाइल लिंक पर चले जाएंगे, और आप वहाँ से बाय कर सकते हैं या देख भी सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक बटन जरूर दबाएं, और हम ऐसे ही अनबॉक्सिंग की वीडियो आपके लिए आने वाले टाइम में लाते रहेंगे। साथ ही साथ और भी इंटरेस्टिंग टेक्नोलॉजी वीडियोज़ हम लाते रहते हैं। तो दोस्तों, अगर आप वीडियोज़ देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं एक और वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर।